हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रेम प्रकाश सिंह आज फिर मैं आ गया हूं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो को लेकर। तो आज के वीडियो में हम लोग खांसी के उतार चढ़ाव की बात करेंगे। उतार चढ़ाव मीन्स बीमारी कब बढ़ता है और कब घटता है। तो आज का वीडियो हमारा इसी एग्रावेशन और एम्लोरेशन के ऊपर है। तो हम लोग इस भांति भी दवा देते हैं। बहुत बार देखा जाता है कि किसी को खांसी है और वो कहता है कि रात में जब हम सोते हैं तो सोने के बाद कब खांसी शुरू हो जाती है। बहुत बार लोग पेशेंट ये बताते हैं कि रात में सोने के बाद खांसी होती है, तो उसकी दवा अलग होगी। बहुत ऐसे पेशेंट मिलेंगे जो कहेंगे कि सोए हुए रहते हैं तो खांसी होती है, और जब खांसी होती है तो जग के बैठना पड़ता है, तो उसकी दवा अलग होती है। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं कि बीमारी कब किसकी कैसे बढ़ती है और कैसे घटती है। उस हिसाब से हमारे पास क्या दवा है अवेलेबल। हम लोग आज इस पर एक नए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो चलिए दोस्तों, लोग आगे देखते हैं। हेलो दोस्तों, तो अब हम लोग आ गए हैं अपने हमारे इस टेबल पर। तो इस टेबल्स के हिसाब से हम लोग ये देखते हैं कि हम कफ में जो मोडालिटी है, मोडालिटी का मतलब होता है एग्रावेशन और एम्लोरेशन। एग्रावेशन मीन्स बीमारी का बढ़ना और एम्लोरेशन मीन्स बीमारी का घटना। तो हम लोग देखते हैं ड्राई कफ और लूज कफ में जब एक बीमारी का एग्रावेट होता है तो कैसा दवा रहता है, और जब एम्लोरेट होता है तो कैसा दवा रहता है। तो चलिए हम लोग शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि ड्राई कफ में एम्लोरेशन को देखेंगे। तो पहला है एम्लोरेशन बाय स्लो मोशन। यदि कफ हो रही हो और वो धीरे धीरे चलता है तो उसको आराम मिलता है। तो ऐसी स्थिति में हमारे यहाँ फेरम मेटालिकम दवा होगी। ऐसे पेशेंट को हम लोग फेरम मेटालिकम दे सकते हैं। दूसरी चीज़ है बाय सिटिंग अप, एम्लोरेशन बाय सिटिंग अप। इसका मतलब ये हुआ कि यदि पेशेंट सोया है और खांसने लगा तो खांसी आने पर उसको बैठना पड़ जा रहा है, बैठ रहा है तो उसकी खांसी कम हो जा रही है। और इसका मतलब ये हुआ कि लेटे हुए में खांसी ज़्यादा हो रही है और बैठने पर उसको थोड़ा सा आराम मिलता है। तो ऐसी स्थिति में हमारे यहाँ हायोस्यामस दवा है। फिर आता है एम्लोरेशन बाय लाइंग डाउन। यदि खांसी हो रही है ज़्यादा तो खांसते खांसते पेशेंट लेट जाता है कि थोड़ा सा आराम मिले, तो इसके लिए हमारे यहाँ दवा है मैग्नम। फिर एक आता है एम्लोरेशन ड्यूरिंग डे टाइम। पेशेंट ये कहता है कि दिन में हमको खांसी कम रहता है और शाम के बाद खांसी बढ़ जाता है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग के यहाँ कोरेलियम दवा होती है। अब एक लास्ट आता है ड्राई कफ एम्लोरेशन बाय सॉलोइंग कोल्ड वाटर। यदि किसी को खांसी है और वो ठंडा पानी पीता है तो कहता है कि अच्छा लगता है, या जब खांसने लगता है तो वो बोलता है कि पानी लो पानी लो, और उसे पानी दिया जाता है तो वो गर्म पानी नहीं पी के बल्कि ठंडा पानी पीना चाहता है और कहता है कि पानी पे देखता है अब जाकर खांसी रुक रही है। तो ऐसी स्थिति के लिए हमारे यहाँ कॉस्टिकम दवा है। अब आते हैं हम लोग एग्रावेशन की। तो ड्राई कफ में एग्रावेशन का हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले है ड्राई कफ एग्रावेशन बाय मोशन। यदि किसी को खांसी हो रही है तो वो रुक जाएगा, बैठ जाएगा, क्योंकि उसको चलने से खांसी बढ़ती है। तो ऐसी स्थिति के लिए हमारे यहाँ ब्रायनिया दवा होती है। फिर एक आता है एग्रावेशन बाय वॉकिंग, मीन्स पैदल चल रहे हैं, टहल रहे हैं तो आपकी खांसी बढ़ जा रही है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग स्पोंजिया भी देते हैं। हालांकि ये स्पोंजिया का पेशेंट जो होता है उसके सीने में घरघराहट की भी आवाज़ होती है। फिर हम लोग देखते हैं ड्राई कफ एग्रावेशन बाय लाइंग डाउन। यहाँ पर है कि लेटने से ही खांसी बढ़ती है। तो इस स्थिति के लिए हमारे यहाँ हायोस्यामस और स्टिक्टापाव ये 2 दवाएं हैं।
फिर आती है ड्राई कफ एग्रावेशन ड्यूरिंग स्लीप। खांसी है, सूखी खांसी है और सोए रहने पर खांसी बढ़ जा रही है सोते समय, तो इसके लिए हमारी दवा लैक्केनियम होगी। फिर है ड्राई कफ एग्रावेशन एट नाइट। रात में खांसी बढ़ जा रही है। बहुत पेशेंट आते हैं जो कहते हैं कि खांसी दिन में नहीं रहती है, केवल रात में खांसी रहती है। तो इस स्थिति के लिए हमारे यहाँ कैमोमिला दवा है। फिर एक आती है ड्राई कफ एग्रावेशन इनहेलिंग कोल्ड एयर। मीन्स अगर उसे खांसी है, सूखी खांसी, और वो सांस लेता है तो सांस लेते समय उसका खांसी बढ़ जा रहा है, तो ऐसे लोगों को देखा जाता है कि सांस लेते समय मुंह नाक के पास रुमाल वगैरह कुछ रख के तब सांस लेते हैं, तो वो इसलिए ताकि उनकी खांसी कम हो जाए। तो ऐसी स्थिति में हमारे यहाँ रूमेक्स दवा होती है। फिर आता है ड्राई कफ एग्रावेशन ऑन एक्सपायरेशन। मीन्स सांस लेते समय नहीं, सांस छोड़ते समय बढ़ रही है। सांस लेते समय जब बीमारी बढ़ रही थी तो हमारी दवा रूमेक्स थी, और यदि सांस छोड़ते समय बढ़ती है खांसी तो हमारी दवा कॉस्टिकम होगी। अब एक आता है एग्रावेशन ड्राई कफ एग्रावेशन ओपन एयर टू वार्म रूम। अगर बाहर खुली हवा से बंद कमरे में, जहाँ रूम थोड़ा हल्का गर्म रहे, वहाँ हम गए और खांसी बढ़ जा रही है इसी स्थिति में, तो हम लोग ये कहते हैं कि बाहर था तो बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन घर में आते ही पता नहीं क्यों खांसी हो रही है। तो इस स्थिति के लिए हमारी दवा ब्रायनिया होती है। फिर एक आता है ड्राई कफ एग्रावेशन वार्म रूम टू ओपन एयर। इसका जस्ट अपोजिट ब्रायनिया कफ। यहाँ पर था क्या कि ओपन एयर से वार्म रूम में जाता था तो खांसी बढ़ती थी, लेकिन अब हम लोग देख रहे हैं वार्म रूम से ओपन एयर में जाता है तो उसकी खांसी बढ़ जाती है। तो इसके लिए हमारी दवा रूमेक्स होती है। तो देखते हैं फिर एक ड्राई कफ एग्रावेशन टॉकिंग रीडिंग और सिंगिंग। इसमें हमारी दवा एस्पोंजिया होगी। तो बात करते समय, पढ़ते समय या गाना गाते समय उसकी खांसी बढ़ जा रही है। फिर एक दवा है ड्राई कफ एग्रावेशन हार्ड एंड अर्ली पार्ट ऑफ नाइट। मीन्स रात में जैसे ही सोने के पहले का जो समय होता है उस समय इसकी खांसी बढ़ जाती है। ऐसी स्थिति के लिए हमारी दवा सल्फ्यूरिक आयोड होती है। हम लोग लूज कफ के एम्लोरेशन का पहले देखेंगे। तो पहला आता है लूज कफ एम्लोरेशन एट नाइट, यानी कि खांसी है लेकिन उसको रात में आराम रहता है। दिन में खांसी ज़्यादा होती है और रात में उसको आराम रहता है। तो ऐसे में हमारी दवा यूफ्रेसिया होती है। उसके बाद है लूज कफ एम्लोरेशन बाय सिटिंग अप। यहाँ पर लूज कफ में बैठने से इसको आराम मिलता है, यानी कि सोए में बढ़ेगा और बैठेगा पेशेंट तो उसको आराम रहेगा। तो इसके लिए हमारी दवा आर्सेनिक और फेलेंड्रिनम, ये 2 दवाएं हैं। फिर एक है लूज कफ एम्लोरेशन ऑन वोमिटिंग। मीन्स खांसी है लेकिन इसको खांसते खांसते वोमिटिंग हो जाती है और उसके बाद फिर खांसी नहीं होती है। तो इस स्थिति में हमारी दवा है क्यूप्रम मेटालिकम। फिर है लूज कफ एम्लोरेशन फ्रॉम हीट इन जनरल। मीन्स जब खांसी रहती है तो वो गर्म पानी पिएगा या कुछ भी, या इसको ठंडा से बढ़ता है। तो ऐसी स्थिति में लोग जानना चाहते हैं कि गर्म की ओर रहें, रूम में फैन वगैरह नहीं चलाएंगे, वार्म रूम में रहेंगे तो इनको खांसी नहीं होगी। तो इसके लिए हमारी दवा मैग्नीशिया फॉस है। फिर एक है लूज कफ एम्लोरेशन इन डैम्प वेदर। मीन्स बरसात टाइप का जो दिन होता है तो वो डैम्प वेदर होता है, जहाँ हवा में नमी ज़्यादा होती है।
तो वैसी स्थिति में अगर किसी को लूज कफ और खांसी में आराम रहता है वैसे वेदर में, और बाद बाकी समय में उसको खांसी हो सकता है, तो ऐसी स्थिति में हमारे यहाँ हीपर सल्फ दवा होती है। अब हम लोग लूज कफ का एग्रावेशन देखेंगे। तो लूज कफ एग्रावेशन इन डैम्प कोल्ड मीन्स नमी वाले जगह पर खांसी बढ़ जा रही है। तो जहाँ पर नमी है, बरसात का जो समय होता है उस समय देखते हैं हम लोग कि नमी रहती है हवा में बहुत ज़्यादा। तो वैसी स्थिति में अगर किसी की खांसी बढ़ रही है तो उसके लिए हम लोग डल कामरा मेडिसिन देते हैं। इसके बाद आती है लूज कफ एग्रावेशन बाय कोल्ड वाटर। अगर किसी को ठंडा पानी पीने से खांसी ज़्यादा हो रही है तो उसके लिए हम लोग मैग्नीशिया फॉस देते हैं। ऐसी स्थिति में पेशेंट कहता है कि हमें गर्म पानी दो, गर्म पानी से आराम मिलता है, जैसे ही ये जो ठंडा पानी होता है नॉर्मल पानी पीते हैं तो खांसी बढ़ जाता है। तो इस स्थिति में हम लोग मैग्नीशिया फॉस देते हैं। इसके बाद आती है लूज कफ एग्रावेशन बाय लाइंग डाउन मीन्स जब पेशेंट को खांसी होती है तो यदि वो लेटता है तो उसकी खांसी बढ़ जाती है, तो उसको बैठना पड़ता है खांसने की वजह से। जब इसमें पेशेंट जब भी सोया रहता है और सोने की कोशिश करता है या जैसे ही सोता है वैसे ही उसकी खांसी बढ़ जाती है। तो इस स्थिति में हम लोग आर्सेनिक देते हैं। फिर आगे वो देखते हैं हम लोग लूज कफ एग्रावेशन बाय इनहेलिंग लिस्ट कोल्ड एयर। जरा सा भी ठंडी हवा मीन्स बाहर की हवा, अगर मौसम ठंडा है और ठंडी हवा बह रही है तो ऐसी स्थिति में इन लोगों को सांस लेने की वजह से खांसी बढ़ जाती है। तो इसके लिए हमारे यहाँ हीपर सल्फ दवा होती है। ऐसे लोगों को ज़्यादातर देखा जाता है कि मफलर या किसी अन्य चीज़ से नाक को ढके हुए रहते हैं और जाड़े के दिनों में ज़्यादातर ऐसा दिखता है। इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं लूज कफ एग्रावेशन इन द इवनिंग। यदि किसी को शाम में खांसी बढ़ जा रही है तो उसके लिए हमारी दवा एकोनाइट है। लूज कफ एग्रावेशन एट नाइट, यहाँ शाम में थी, अब रात में अगर किसी को खांसी बढ़ रही है और वो लूज कफ है मीन्स उसको बलगम आती है, तो ऐसी स्थिति में हमारी दवा कोरैलियम होती है। फिर है लूज कफ एग्रावेशन आफ्टर मिडनाइट। यदि सोए हैं और आधी रात के बाद अगर आपको खांसी बढ़ जा रही है और बलगम आती है तो ऐसी स्थिति में हमारे यहाँ दो दवा है, ड्रोसेरा और कोकुलस इंडिकस। फिर आते हैं अगर हम लोग देखते हैं लूज कफ एग्रावेशन मॉर्निंग ऑन राइजिंग। सुबह में सोकर जगते ही खांसी अगर बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, कोकस कैक्टाई, तो हम लोग ऐसी स्थिति में कोकस कैक्टाई देते हैं तो पेशेंट ठीक हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, हम लोगों ने आज इस सब्जेक्ट पर बहुत सारे एस्पेक्ट को कवर कर लिया है। तो अब हम लोग इस वीडियो को बंद करेंगे। हाँ, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं जो भी अगला वीडियो बनाऊं उसकी नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। और वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।